आपके पास iQOO Z3 है या फिर कोई और फ़ोन है तो उसके अंदर कैमरा टाइमर हो या फिर कैमरा साउंड उसको कैसे ऑन ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि कैमरा टाइमर क्या होता है, जैसे कि इस पे मैं लगा के दिखा देता हूँ। जैसे कि आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करते हैं, ऐसे आपके टाइमर चलने के बाद जाके आपकी फ़ोटो क्लिक होती है। तो इसकी टाइमर को बंद करने के लिए सिंपली आपको ऊपर एक साइड ही जाना है। यहाँ पर आपका ऑफ लिखा हुआ है तो इसको जाके आपको बंद कर देना है। बंद करने के बाद आप कोई भी फ़ोटो क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका कोई भी टाइमर नहीं चलेगा। बाकी इसमें जब भी फ़ोटो क्लिक कर रहे होंगे तो यहाँ पे साउंड आता है क्लिक का। तो इस क्लिक साउंड को बंद करने के लिए सेटिंग पे जाना है। यहाँ पे आपको देखिएगा मोर सेटिंग, इस पर आपको टैप कर लेना है। तो फर्स्ट नंबर पे दिख रहा होगा शटर साउंड, इसको जाके आपको बंद कर देना है। अब बंद करने के बाद यहाँ से आपको बैक करना है। अब बैक कर देंगे, यहाँ से नॉर्मल आपका फ़ोन का कैमरा ऑन हो जाएगा। अब यहाँ से आपको कोई भी फ़ोटो क्लिक करना है, आप करोगे कोई भी साउंड आपके फ़ोन में नहीं आएगा। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।